वाह, ये देखो बच्चों, कितने सारे खिलौने हैं। और इसमें तो बहुत ही कीचड़ है। इस फ्रेश पानी में धोना पड़ेगा इसको बच्चों। ये देखो कितने सारे खिलौने हैं। चलो एक एक करके धोते हैं। सबसे पहले इस गाड़ी को धोते हैं। ये देखो कितना गंदा हो चुका है बच्चों। ये कितना गंदा लग रहा है बच्चों। अरे वाह बच्चों, ये देखो हमने कितनी अच्छी तरीके से इसको धो दिया है बच्चों। अब इसको तो रोड पे चलाने की बारी आ गई है। चलो चलाते हैं। चलो दूसरी बारी है बच्चों। अभी भी देखो कितने सारे खिलौने पड़ा हुआ है। इन सारे खिलौनों को तो धोना पड़ेगा बच्चों। चलो इस ट्रैक्टर को धोते हैं। ये देखो रेड कलर का ट्रैक्टर लग रहा है मुझे बच्चों। चलो इसको पानी में धोते हैं। वाह बच्चों, ये देखो हमने कितनी अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है। और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो इसको रोड पे चलाते हैं बच्चों। चलो बच्चों, अभी भी देखो कितने सारे खिलौने हैं बच्चों। चलो इन सारे खिलौनों को धोना पड़ेगा। ये देखो, ये तो मिनी कंस्ट्रक्शन कार है बच्चों। चलो ये तो मिनी कंस्ट्रक्शन ट्रक को धोना पड़ेगा। वाह, ये देखो कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। चलो अब इसको तो काम करने के लिए भेजते हैं बच्चों। चलो चलो बच्चों, दूसरी बारी है बच्चों। अभी भी देखो कितने सारे खिलौने पड़ा हुआ है। चलो इस जेसीबी को धोते हैं। ये तो 3DX जेसीबी है बच्चों। ये देखो कितना गंदा हो चुका है। चलो इसको पानी में डुबा के धोना पड़ेगा ना बच्चों। चलो बच्चों, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। वाह, ये देखो हमने कितनी अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों। और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों, अब इसको रोड पे चलाने की बारी आ गई है। चलो इसको चलाते हैं। चलो बच्चों, दूसरी बारी। अभी भी देखो कितने सारे खिलौने पड़ा हुआ है। चलो बच्चों, इन सारे खिलौनों को धोना पड़ेगा बच्चों। चलो इस टाटा डंपर को धोते हैं। ये देखो डंपर कितना गंदा हो चुका है। ओ नो बच्चों, तब तक धोते हैं। आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो बच्चों। चलो इसको धोते हैं। वाह, ये देखो बच्चों, हमने कितने अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों। और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो बच्चों, अब इसको रोड पे चलाने की बारी आ गई है। चलो इसको रोड पे चलाते हैं। चलो बच्चों, दूसरे खिलौने की बारी है। अभी भी बहुत सारे खिलौने बचा हुआ है बच्चों। चलो ये स्टिपर को धोते हैं। ये देखो कितना गंदा लग रहा है मुझे बच्चों। चलो बच्चों, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। चलो इसको पानी में डुबा के धोना पड़ेगा बच्चों। चलो इसको धोते हैं। ये देखो कितना गंदा लग रहा है। ओ नो, वाह, ये देखो हमने कितनी अच्छी तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों। और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो अब इसको कंस्ट्रक्शन पे काम करने के लिए भेजना पड़ेगा बच्चों। चलो इसको भेजते हैं।
चलो बच्चों दूसरे खिलौनों को धोते हैं। अभी भी देखो कितने सारे खिलौने पड़ा हुआ है बच्चों। इन सारे खिलौनों को तो धोना पड़ेगा ना बच्चों। चलो इसको धोते हैं बच्चों। ये देखो कितना गंदा लग रहा है। ये तो पुलिस कार है बच्चों। चलो इस पुलिस कार को धोते हैं, उसके बाद इसको चलाएंगे। वाह, ये देखो हमने कितने अच्छे तरीकों से इसको धो दिया, अच्छे तरीकों से धो दिया बच्चों। चलो बच्चों अब इसको पुलिस के हवाले इस गाड़ी को करते हैं बच्चों। चलो बच्चों। चलो दूसरी बारी है बच्चों। अभी भी कितने सारे खिलौने पड़ा हुआ है बच्चों। चलो इस मिनी ट्रैक्टर को धोते हैं। ये देखो ट्रैक्टर कितना गंदा हो चुका है। इसमें तो किसान चाचा बैठा हुआ है बच्चों। चलो इसको किसान चाचा को भी धोना पड़ेगा बच्चों। वाह, ये देखो हमने कितनी अच्छे तरीकों से धो दिया इसको और ये कितना प्यारा लग रहा है बच्चों। चलो अब किसान चाचा के ट्रैक्टर को इसको खेतों में भेजते हैं बच्चों। चलो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। चलो इसको खेत में भेजते हैं बच्चों। चलो बच्चों दूसरी बारी है। अभी भी देखो बहुत सारे खिलौने बचा हुआ है बच्चों। चलो इन सारे खिलौनों को धोना पड़ेगा। ये देखो ये तो टेम्पो है बच्चों। चलो इस टेम्पो को पानी में डुबा के धोते हैं बच्चों। उसके बाद इसको सवारी के लिए भी रवाना कर देंगे बच्चों। चलो इसको धोते हैं। वाह, ये देखो हमने कितनी अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों। चलो बच्चों अब इसको रोड पे चलाने की बारी आ गई है। चलो इसको सवारी के पास भेजते हैं बच्चों। चलो इसको धो के तो हमने धो दिया है। अभी वही लो ना, वो तो डायरेक्ट रियल तो ना चलेगा। चलो बच्चों अभी भी देखो दो दो खिलौने बचा हुआ है बच्चों। चलो इस जेसीबी को धोते हैं। ये देखो जेसीबी कितना गंदा लग रहा है बच्चों। चलो इस जेसीबी को फ्रेश पानी में फ्रेश तरीके से इसको धोते हैं। चलो बच्चों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो इसको धोना पड़ेगा बच्चों। चलो इसको धोते हैं। ये देखो बच्चों हमने कितनी अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो अब इस जेसीबी को काम करने के लिए भेजते हैं। चलो बच्चों अभी भी एक गाड़ी और बचा हुआ है बच्चों। चलो इसको धोते हैं बच्चों। चलो अभी भी देखो बच्चों ये कितना गंदा लग रहा है बच्चों। चलो इसको वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब। ये देखो बच्चों हमने कितनी अच्छे तरीकों से इसको धो दिया है बच्चों और ये कितना प्यारा लगने लगा है बच्चों। चलो अब इसको रोड पे काम करने के लिए भेजते कंस्ट्रक्शन पे।